हाय फ्रेंड, देखिए हमारे पास ओप्पो का A37 का बोर्ड आया है। इसकी प्रॉब्लम ये है कि नीचे माइक काम नहीं कर रहा, तो इसका कनेक्टर दुकान वालों ने हटा दिया था चेंज करने के लिए, तो उनके पास सेम कनेक्टर नहीं मिला, तो हमारे पास आया। तो हमने सोचा एक वीडियो बना ली जाए इसकी। चलिए कनेक्टर लगा के आपको एक वीडियो बना के दिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इस पेस्ट का यूज करेंगे। देखिए ये थोड़ा सा पेस्ट ले लेना है हमें, बीजे पेस्ट। तो बीजे पेस्ट सभी पिनों पे लगा देना है। ये इस तरह से हमें लगा देना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने इसमें बीजे पेस्ट लगा लिया है। इससे ये होगा जो भी सोल्डर है इसकी पिनों पर लग जाएगा और ये सोल्डर कनेक्टर की पिन को सपोर्ट करने में मदद करेगा हमारी। तो देखते इसे थोड़ा सा असेंबली की मदद से हीट देंगे। देखिए फ्रेंड, इसमें सोल्डर लग चुका है और हम थोड़ा सा साफ कर लेंगे थोड़ा सा पेस्ट की मदद से। थोड़ा सा पेस्ट लगा के हल्का सा हीट और देंगे, फिर साफ करेंगे हम। इस पेस्ट से ये मजबूती पकड़ लेगा, मजबूत हो जाएगा। देखिए इसमें जो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे। ये हम कनेक्टर लगा देंगे स्टेम, और कनेक्टर देख लेना है बिल्कुल सेंटर में हमारा बैठ चुका है, नहीं बैठ चुका है। दोनों लगा दे। ये कनेक्टर हमारा फिट डायरेक्शन ले लिए इसने। चलिए अब इसको हीट करेंगे। वहाँ से अगर हटाएगा तो यहाँ बंद हो जाएगा। एयर हमको बिल्कुल कम रखनी है और हीट का टेम्परेचर 350 रखना है हमें। और हम हल्का हल्का हीट देंगे। क्या दे रहा है?
हाँ मेरे ले लो 7,000 दे दे यार, कैसे यार होती क्या है यार, बार बार आना पड़ रहा है यार। निकाल। देखिए था एक जन को 7,000 की क्यों नहीं है यहाँ पर आने जाएगा आ गए Just like shining star, 서로 바라보는 이곳. I will always by your side. Someday you may भाई come true. मिलाओ 행복한 너길 비추고 Will you by my side? 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I've been waiting for a love like this all given. लाइव में देखा तो वही जाते हो तुम तो जाएंगे ना यार। पैक करो यार यार, सभी को जब पैक नहीं होना है तो यार ऐसी बात कर रहा है यार। देखो फिटिंग कर दो यार, सभी भाई हमने यार ऐसा काम करना है रोज फैजल यार यार ऐसी बात कर रहा है यार। Everything to me. चलिए फ्रेंड, इसको साफ़ कर लेते हैं। थोड़ा सा फैलकॉन लेंगे, फैलकॉन की मदद से साफ़ करेंगे। Everything is so right. 서로가 마주하는 We've been waiting for a love like देखिए फ्रेंड, हमने इसका कनेक्टर लगाया है हीट की मदद से, और ये हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए कितना साफ कंडीशन लग चुका है। ये देखिए एक एक पिन अलग अलग दिखाई दे रही है बिल्कुल प्रॉपर। ये देखिए, ये देखिए। ठीक है फ्रेंड, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पर।